आरएससी सर्विस सेंटर में फिर से आपका एक बार स्वागत है। आज हमारे पास MG हेक्टर का स्टीरियो रिपेयर होने के लिए आया है। ये सेट हमारे पास साउंड की प्रॉब्लम की वजह से आया है। सेट ऑन हो रहा है, प्रॉपर वर्क कर रहा है, पर इसमें साउंड नहीं आ रही है। आइए आपको दिखाते हैं कि अगर इसमें साउंड ना आए तो आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं और क्या प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए आप, ये प्रॉपर ऑन हो रहा है। ये प्रॉपर ऑन हो गया, पर हम इस पर साउंड बढ़ा रहे हैं। मैंने स्पीकर की वायर लगा रखी है, पर इसमें साउंड नहीं आ रही है। आइए चेक करते हैं कि इसमें क्या इशू है। आप देखेंगे कि मैंने स्पीकर का कपलर लगा रखा था। ये इसका मेन कपलर है। आइए आपको इसको खोल के चेक करते हैं कि क्या इशू है। आपको भी अगर हमसे MG हेक्टर का स्टीरियो रिपेयर करवाना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपने देखा कि इसकी ऑडियो, हमने बहुत ही छोटा सा फॉल्ट था जिसकी वजह से इसकी ऑडियो ब्लॉक हो गई थी। हमने वो फॉल्ट क्लियर करके और इसको प्रॉपर ठीक किया। अभी इसमें ऑडियो चारों चैनल पे प्रॉपर आ रही है। आपको भी अगर हमसे कुछ पूछताछ करनी है इस स्टीरियो के बारे में तो आप हमसे संपर्क करें। हमारा एड्रेस है 30/15 रमेश नगर, डबल स्टोरी, न्यू दिल्ली। हमारा मोबाइल नंबर स्क्रीन पर दिख रहा होगा और आप हमसे कांटेक्ट करें और अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमसे पूछें। थैंक यू।